हे गाइस, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। तो आज का जो चैलेंज बहुत ही अलग और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अलग इसलिए क्योंकि ये जो चैलेंज है अभी तक किसी भी इंडियन यूट्यूबर ने नहीं किया है, तो डेफिनेटली यार मज़ा तो आप लोगों को आएगा। तो आज का जो चैलेंज है, नो स्पीकिंग नो टॉकिंग चैलेंज फॉर 24 आवर्स। सो ये इस चैलेंज में मैं बोल नहीं सकता, सिर्फ मैं गुनगुना सकता हूँ। और हाँ, इस चैलेंज के बारे में मेरी फैमिली में किसी को नहीं पता है, तो जो भी रिएक्शन आएंगे एकदम नेचुरली रिएक्शन आएंगे। और साथ ही मैं जो भी करूँगा वो रैंडमली करूँगा। अभी जो टाइम हो रहा है 10:30, कल के 10:30 तक मैं अपने चैलेंज को पूरा करूँगा। मुझे मतलब ये काम वाम हो गया तेरा? कब किया? सफाई कर लिया अपने कमरे की? मुँह में क्या है? अगर नहीं सफाई होगी बताती हूँ यार। मेरी यार नहीं, मैं यार मैं कपड़े धोने जा रही हूँ। कलर कहाँ है? मुझे क्या पता कहाँ रखा है। हाँ भी कलर कहाँ है? कलर क्या कलर का रखा है? क्या हो गया? क्या हुआ? गला खराब है क्या? गला खराब हो गया? चैलेंज ले रखा है कुछ? सर्दी खांसी हो गई? सर्दी खांसी नहीं हो गई, क्या कर रखा है? ये क्या है? ना बोलने वाली? ना बोलने वाली ये क्या हो गया भाई? ना बोलने वाली? कितनी देर तक नहीं बोलोगे भाई? क्या हो गया? इशारा मेरे को समझ में हम लोगों को नहीं आगे तोता एक क्या? एक दिन ओहो एक दिन। अच्छा और आगे तो उस गेम आती है। कैसे गेम? आगे आगे क्या मम्मी को मजा आ रहा है? नहीं बोलना है आगे। अच्छा फिर इशारों में समझाना है। पेंट करने के लिए ब्रश भी चाहिए। ओ भाई, मारो मुझे, मारो नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड। फिर पेंट चाहिए, पेंटिंग कलर। पेंट करने के लिए कलर चाहिए। अच्छा कौन सा कलर चाहिए? कोई सा भी? मैं तो साइमा से पूछती हूँ। साइमा इनको कौन सा कलर चाहिए? कोई सा भी मिक्स कलर हो दे दो इनको। अभी दे रही हूँ। आज फिर कैसे लग रहा है तुम्हें? ना नहीं बोल रहा तो अच्छा है, कम से कम सुकून है एक दिन के लिए ना। ये ठीक है।
हेलो। क्या कुछ खा रहे हो क्या? रमजान में तो कम से कम रोजा रख लिया करो, बेशरम इंसान। क्या वो कुछ खा रहे हो क्या? हेलो। अच्छा ये बात बोलो, मैं तुम्हें काम के लिए फोन किया था। जो मैंने मतलब जो लैपटॉप बनवाया था हम लोगों ने नेहरू प्लेस पे, उससे डिस्प्ले दोबारा खराब होगी, तो वो मेरे को उसका एड्रेस बताओ, अभी मैं लिख रहा हूँ। बोलो ये एड्रेस बोलो भैया। एड्रेस बोलो, मम्मी के फोन से फोन करवाऊंगा, मैं अपने फोन से काम कर रहा हूँ। जल्दी बोलो ना, तो लिखना है, तुमको फोन भी देना। अब बोलो। मेरे हालात ऐसे हैं कि मैं कुछ कर नहीं सकता। मेरे को जाना है भाई, बंद हो जाएगी दुकान, मेरे को जाना भी है। अबे जो मुंह में भर रखा है उसको अंदर ले लो। अबे जल्दी बोलो यार, सुना मत रात को। क्या? अरे भैया बोल रहे हैं एड्रेस भी बोल रहे हैं, बस प्रॉब्लम बोलना पैसे दूंगा तो मैं एड्रेस बोलने के लिए। हेलो हेलो। ऐसा कौन सा किया क्या? सुनना हो गया। हेलो हेलो। भाई मैं आना कर रहे हो क्या? हेलो हेलो। हाँ कर रहे हो क्या? अच्छा चलो, अगर कुछ कर रहे हो तो ठीक ठीक बोलो, अगर कुछ मतलब नहीं कर रहे या तो मतलब बोल नहीं सकते तो 4 बार ठीक बोलो। हाँ 3 बार हुआ ना, 2 में हुआ ना, 3 में 4 में हुआ। no. गूंगा बने जो घूम रहे हो ना। भाई अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जवाब देते हैं, सलाम का जवाब देते हैं। अच्छा ओहो दे दिया। तो मायरा के साथ खेल के मजा आया? हाँ आप ही जरूरी हो। चाचू बोल ही नहीं रहे हो, तुम बोलती जा रही हो। हमारा चाचू नहीं बोल रहे, तुम बोल रही हो। चुप है। अच्छा बहुत टाइम से तो कुछ नहीं बोला, इतने देर हो गई है, तो कुछ गाने ही सुना दे, कुछ बोल दे। क्या बोलना है? गाना सुना दे। कौन सा? कम कम वाला, हमारा जो गाना गाती है। कम कम, हमारा कम कम बोलना। का का बोलो, का बोल गाना। नहीं बोल रही है, बोल रहा है। ये क्या हुआ? मैं भी गाऊंगी।
No, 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 no. वही वही नाक में मतलब No, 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 no. No, no, no. Hey guys, no speaking, no talking challenge for 24 hours is completed. मैंने अपना चैलेंज कंप्लीट कर लिया. ऐसे लग रहा है पता नहीं कितने वर्षों बाद अपनी आवाज सुन रहा हूँ. लिटरली बहुत अच्छा लग रहा है सुन के. सो यार होप कि आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी. अगर मेरी ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर तो जरूर करना अपने फ्रेंड्स, अपने फैमिली के साथ. और आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि मैं और किस पर वीडियो बनाऊं. मैं उस पर भी डेफिनेटली वीडियोस बनाऊंगा. सो कीप सपोर्टिंग एंड लाइक माई वीडियो, शेयर जरूर करना. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. लव यू ऑल गाइज, बाय बाय.